होगी। अस्सलामुअलैकुम, कार सोल्यूशन में आपको खुशामदीद। जैसे कि आप देख रहे हैं इस वक्त ये इंजन है और मिसिंग कर रहा है। और मज़े की बात ये कि हमने अभी ओवरऑल किया मुकम्मल इंजन, लेकिन मिसिंग कर रहा है। क्यों मिसिंग कर रहा है, आज हम ये आपको हल बताने जा रहे हैं और साथ में बताने जा रहे हैं कि किस तरह आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये फॉल्ट कहाँ पर है। तो इस वक्त हम रेस देते हैं, देख सकते हैं आप गाड़ी जो है मिस कर रही है। सबसे पहले हम इसके जो है प्लग्स चेक करेंगे कौन सा इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले मैं इस इंजेक्टर को बाहर निकालूंगा कि ये देखें गाड़ी ऑफ हो गई। इसका मतलब ये है कि ये सही काम कर रहा है। हम दोबारा स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके हम चेक करना है। इस पे गाड़ी बंद हो गई थी, अब इसको निकाल के हम चेक करेंगे कि गाड़ी इसके ऊपर बंद होती या नहीं होती। तो ये हमने अब निकाल लिया, देख सकते हैं गाड़ी ऑफ नहीं हुई। इसका मतलब ये हुआ कि ये सिलेंडर काम नहीं कर रहा। सबसे पहले हम इसके जो है ना स्पार्क चेक करेंगे और स्पार्क देखेंगे हम किस तरह। ये आपने एक पेचकस देना है और पेचकस इसमें रखना है और साथ में आप देखेंगे तो यहाँ पे स्पार्क इसका आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि प्लग सही काम कर रहा है, प्लग लीड सही काम कर रही है, लेकिन सिलेंडर काम नहीं कर रहा। तो इसमें दो किस्म की वजूहत हो सकती हैं। ये सबसे पहले तो ये हो सकता है कि हमने प्लग चेक कर लिया, प्लग ठीक है, लीड ठीक है। उसके बाद हम इंजेक्टर्स की तरफ आएंगे कि कौन सा इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। ज़ाहिर है ये सिलेंडर काम नहीं कर रहा, तो इसी का इंजेक्टर हम निकाल के चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी गाड़ी बंद नहीं हो रही। इसका मतलब ये है कि ये इंजेक्टर काम नहीं कर रहा। अब हम क्या करते हैं कि इस इंजेक्टर को खोल के हम चेंज करेंगे और दोबारा हम गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। तो इस तरह का काबली इंजेक्टर मिल जाता है। तो इस इंजेक्टर को हम चेंज करेंगे आपके सामने और इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से गाड़ी जो है ना अपनी मिसिंग छोड़ देगी। ये अक्सर इस तरह हो जाता है कि इंजन जब आप बनाते हैं तो उसके बाद मुख्तलिफ़ किस्म की मिसिंग्स होती हैं। तो उसको किस तरह आप रिकवर कर सकते हैं, किस तरह ट्रेस कर सकते हैं। तो इस तरह जो है ना हम यहाँ पे इसको डीला करेंगे। इन दो बोल्ट्स को हम डीला करके इंजेक्टर्स को बाहर निकालेंगे इस तरह, जिस तरह हमने निकाल लिए। और इसी तरह आपने भी करना है और हम इस तरह इंजेक्टर्स को निकालेंगे। और चूँकि ये इंजेक्टर हमारा वर्कआउट नहीं कर रहा था तो इससे ही जो है ना हम चेंज करेंगे। ये हम यहाँ पे रखेंगे। साथ में याद रखिएगा कि इसके जो यहाँ पे ये रबड़ें होती हैं ये लाजमी होनी चाहिए। अगर ये नहीं होंगी तो कंप्रेशन लीक होगा, कंप्रेशन लीक होगा तो इसका मतलब ये है कि फिर से एक दफ़ा ये मिस करेगी। और साथ में यहाँ पे इसकी ओरिंग्स आपने लाजमी डालनी है। ओरिंग्स जो है ना इसके फ्यूल की लीकेज को ख़त्म करती हैं, ब्लॉक करती हैं ताकि लीक ना हो। क्योंकि पेट्रोल अगर लीक होगा तो इसका मतलब ये है कि कहीं से भी गाड़ी एकदम से आग पकड़ सकती है, नुकसान दे सकती है। और इसी तरह इस रेल के अंदर जो है ना हमने इंजेक्टर को दोबारा फिट करना है जहाँ जहाँ पे जो कुछ हमने खोला हुआ है। तो इसी तरह हम कर रहे हैं। चलो टाइट करो इसको और इसी तरह हम इसको टाइट करेंगे। अब देखते हैं कि चूँकि ये भी सेकंड हैंड इंजेक्टर है, हो सकता है कि ये भी ख़राब हो तो स्टार्ट होगी तो बिल्कुल उसी तरह हमें पता चल जाएगा कि ये ख़राब है, ठीक है या नहीं। चलें स्टार्ट करें। इस वक्त आप देख सकते हैं गाड़ी में वो मिसिंग ख़त्म हो चुकी है। ये आपकी गाड़ी की मिसिंग ख़त्म हो चुकी है। और अब इस वक्त हम अगर अब पहले हमने जब इसे निकाला था तो गाड़ी मिसिंग में मतलब बंद नहीं हो रही थी, फील नहीं करा रही थी। अब हम निकालेंगे तो ये आपको बाकायदा फील कराएगी कि ये देखें मिसिंग कर रही है। अब ये इंजेक्टर काम कर रहा है, सिलेंडर पूरा काम कर रहा है। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई हुई होगी। और इस किस्म के फॉल्ट्स आते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और ट्रबल अगर फील कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइएगा, मैं उनके हल आपके साथ शेयर करूँगा। पार्ट ऑफ सोल्यूशन आपकी इजाज़त मांगता है। बहुत बहुत